जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप फ्रेंड्स। बात कर लेते हैं जीओटी 817 जीओटी 556 की। दोस्तों, जो 556 के कैंडिडेट्स है उनका केस था हाई कोर्ट में, जिसकी आज सुनवाई होनी थी, जिसका आज हियरिंग लगी थी। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये जो केस आपका 556 के कैंडिडेट ने शुरू किया था हाई कोर्ट में, इसे कर दिया गया है डिस्पोज ऑफ। आज जो फर्स्ट हियरिंग थी, इसमें ही इस केस को डिस्पोज कर दिया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं, द अकॉर्डिंगली पिटिशन इज क्लोज्ड एंड डिस्पोज ऑफ अलोन बिग पेंडिंग एप्लीकेशन। ठीक है फ्रेंड्स। दूसरी बात, जो एक रूमर फैल रहा है कि स्टे लग गया है रिजल्ट पर, टाइपिंग टेस्ट पर। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, टाइपिंग टेस्ट पर के रिजल्ट पर उसमें स्टे नहीं लगा है। ध्यान से सुनिएगा। बहुत सारे ग्रुप्स में, फेसबुक में, व्हाट्सएप में, टेलीग्राम में मैं देख रहा हूँ, उसमें एक र्यूमर फैल रहा है कि टाइपिंग टेस्ट के रिज़ल्ट में स्टे लग गया है। ऐसा नहीं है, यहाँ स्टे वर्ड का कहीं भी यूज़ नहीं हुआ है। लेकिन इतना ज़रूर है, बोर्ड ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में आपका केस चल रहा है 556 और 817 का। उसके मैटर का सॉल्यूशन जब तक नहीं होता, तब तक वो टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट नहीं निकालेंगे। रिज़ल्ट नहीं निकालना और स्टे लगना, दोस्तों ये दोनों ही अलग-अलग मुद्दे हैं, अलग-अलग बात है। मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, टाइपिंग टेस्ट के रिज़ल्ट में स्टे नहीं लगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जब तक मैटर है, तब तक टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट नहीं निकलेगा। ये कहना है आपका हाई कोर्ट का, ये कहना है आपके बोर्ड का, जो आपका कर्मचारी चयन आयोग बोर्ड हमीरपुर है। तो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी जानकारी। अधिक जानकारी अगर आपको चाहते हैं, आप पाना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं पर्टिकुलर बहुत अच्छे तरीके से वीडियो बनाऊंगा, जिसमें आपको अच्छे से समझ में आ सके कि मैटर क्या है, होना क्या है। तो दोस्तों, मुझे दीजिए इजाज़त। बाय बाय, टेक केयर।